इस वीडियो में आपको दिखा रहा हूँ ये एंटीक टाइपराइटर 1956 का बना हुआ स्मिथ कोरोना नाम की कंपनी का बना हुआ है। और ये मैंने इसको टाइप किया एक सेंटेंस, द क्विक ब्राउन फॉक्स जंप्स ओवर द लेजी डॉग। तो ये इसमें कर्सिव हैंड राइटिंग में इसने टाइप किया सारा का सारा। कर्सिव का मतलब जैसे हैंड राइटिंग में जैसे हम लोग लिखते हैं हाथ से, रनिंग हैंड राइटिंग में टाइप करता है, ये कैपिटल लेटर में टाइप नहीं करता। और बड़ा स्मूथ है, सारे कीबोर्ड इसके सब काम कर रहे हैं। और $285 की कीमत है इसकी आजकल, जो कि एंटीक है। उस ज़माने में कितना सस्ता होता होगा। 1956 का इतना पुराना टाइपराइटर मैंने पहली बार देखा। हो सकता है आप लोग भी इसको पहली बार इस तरह का टाइपराइटर देख रहे होंगे। और ये पीछे क्या है, जिसका पोर्टेबल बॉक्स है उसके अंदर ये रखा हुआ है, बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे कि नया है।